नमस्ते दोस्तों, मैं संजय शाह और आप देख रहे हैं देश वाले यूट्यूब चैनल। आज एक जरा हटके वीडियो बन रहा है, इसे ध्यान से देखना। आपको विषय सुनकर हंसना आए तो भी पूरा वीडियो देखना, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं डकार की और पाद की। जी, आपने बराबर सुना, डकार की और पाद की। मैंने ऑफिस में जब कहा कि चलो डकार और पाद पर वीडियो बनाते हैं, तो सब लोग हंस पड़े। ये आदमी कुछ भी कहता है। लेकिन क्या ये जीवन की सच नहीं है? क्या प्रकृति ने कुछ सोचकर ही शरीर में ऐसी व्यवस्था नहीं की होगी कि शरीर की बिन जरूरी हवा को बाहर निकलने का रास्ता मिले और हम स्वस्थ तंदुरुस्त रहें? तो चलिए, आज का ये वीडियो शरीर की हवादारी के नाम करते हैं, डकार और पाद की बात करते हैं। जरा सोचिए, अगर हमारा शरीर कोई क्रिकेटर होता तो ये डकार और पाद उसकी यॉर्कर गेंदे होती। हाँ, डकार और पाद उसकी यॉर्कर गेंदे होती। वो हमारे शरीर के अनकहे हीरो जैसे है, और अगर उनके बिना हमें जीना पड़े तो शरीर नाराज हो सकता है। आखिर डकार और पाद हमारे शरीर के लिए बेहद जरूरी क्यों है? प्रकृति ने हमें ये सिस्टम एक कारण से दिया है, और वो है शरीर का डिटॉक्स करना। जी, ये दोनों ऐसे कार्य है, ऐसे हीरो है जो पर्दे के पीछे रहते हैं लेकिन काम करते हैं काबिले तारीफ, और काम करने के बाद क्रेडिट भी नहीं लेते, बस चुपचाप हमें हल्का और हेल्दी रखते हैं। तो अगली बार जब आपको डकार या पाद आए ना, तो मन ही मन में अपने शरीर को थैंक्स कहिएगा। चलिए, बिना ज्यादा गैस भरे सीधे मुद्दे पर आते हैं। देखिए, हमारा शरीर एक शानदार मशीन है। इस मशीन को तंदुरुस्त रखने के लिए, या कहिए दुरुस्त रखने के लिए, प्रकृति ने कुछ प्रक्रियाएं बनाई है। जब हम खाते पीते हैं तो साथ में हवा भी निकलते हैं। ये हवा अगर बाहर ना निकले तो पेट में दिक्कत पैदा कर सकती है, और कई बार डॉक्टर खुद कहते हैं, अरे अगर आपको डकार नहीं आ रही है तो इसका मतलब है कि पाचन सही तरीके से नहीं हो रहा। डकार और पाद दोनों ही शरीर में बनने वाली एक्स्ट्रा गैस को बाहर निकालते हैं। ये गैस ज्यादातर पाचन तंत्र में बनने वाले हाइड्रोजन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, उनसे मिलकर बनती है। अगर आप कार्बोनेटेड ड्रिंक्स या कहिए कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं तो डकारें और भी ज्यादा आ सकती है, क्योंकि उनमें पहले से ही खूब कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। आप जानते ही होंगे कि नवजात बच्चों को भी डकार दिलवाई जाती है। क्यों? क्योंकि दूध पीते समय उनके पेट में हवा चली जाती है, जिससे वो चिड़चिड़े हो जाते हैं। अगर ये हवा बाहर ना निकले तो उन्हें पेट दर्द हो सकता है। इसीलिए बच्चों को डकार आए, उसके लिए साइंस ने, मेडिसिन साइंस ने व्यवस्था की है। वैज्ञानिक भाषा में जब पेट में गैस जमा हो जाती है तो वो फूड पाइप यानी एसोफेगस के रास्ते ऊपर आती है और मुंह से बाहर निकलती है। उसी को हम डकार कहते हैं, और ये पूरी तरह एक नॉर्मल प्रक्रिया है। अगर आपको खाने के बाद डकार नहीं आती तो चिंता की बात हो सकती है, लेकिन डकार आए तो कोई चिंता नहीं है, क्योंकि शरीर में जमा होने वाले गैस अगर शरीर से बाहर ना निकले तो अपच, एसिडिटी और पेट फूलने जैसी समस्याएं हो सकती है। तो डकार एक तरह का सिग्नल है, हमारा पाचन तंत्र ठीक तरह से काम कर रहा है, उसकी वो गारंटी है। तो अगली बार जब आप खाना खाएं और बाद में डकार लें तो शर्माने की कोई जरूरत नहीं है। ये
आपके शरीर को धन्यवाद कहने का एक कमाल का तरीका है। अब बात करते हैं पाद की। नाक बंद करने की कोई जरूरत नहीं है, ये भी शरीर का एक नॉर्मल काम है। पेट में बनने वाली गैसें पाचन प्रक्रिया के दौरान बनती है बैक्टीरिया की वजह से, और अगर वो गैस बाहर नहीं निकलती तो समस्याएं पैदा हो सकती है। हमारे शरीर में जाने वाले खाने को पचाने के लिए खासकर फाइबर वाली चीजें, दाल, बीन्स, गोभी वगैरह के लिए बैक्टीरिया अपना काम करते हैं और उन्हें तोड़ते हैं। जब ये प्रक्रिया होती है तो गैस पैदा होती है और वो बाहर ना निकले तो समस्याएं, और पाद न आना वो भी एक समस्या ही है। अगर आपको लंबे समय तक शरीर से, डकार से, पाद से गैस निकालना संभव नहीं होता तो समझ लेना है कि आपकी पाचन प्रक्रिया धीमी हो गई है और आपको दो चीज करनी है। एक, शरीर पे ध्यान देना है, डॉक्टर कंसल्ट करना है, और साथ में फाइबर वाली चीजें ज्यादा खाना है। वैज्ञानिकों के अनुसार एक इंसान दिन में 12-15, कभी कभी 25 बार पादता है और ये बिल्कुल नॉर्मल है। लेकिन बहुत ज्यादा पाद आना वो भी अच्छी निशानी नहीं है। वो भी एक इंडिकेशन देता है कि हमारा पाचन तंत्र ठीक से काम नहीं कर रहा, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं गड़बड़ी जरूर है। कुछ लोग कहते हैं कि पाद में बदबू होती है। हाँ, होती है, लेकिन वो बदबू भी तो एक संकेत है। वो बदबू आती है, वो गंध आती है सल्फर गैस से, और वो बनती है हमारे आंतों में प्रोटीन के टूटने से। और अगर पाद में बहुत ज्यादा गंध आ रही है तो उसका एक कारण ये भी होता है कि आपने खाया क्या है। मान लीजिए आपने कोई ऐसी चीज खाई है, मीट, मांस, प्याज, लहसुन, तो हो सकता है आपके पाद में बदबू ज्यादा आएगी। थोड़ा साइंस की भी बात करते हैं। आपको अंदाजा नहीं होगा, लेकिन डकार और पाद का कनेक्शन हमारे मेंटल हेल्थ के साथ भी है। जी हाँ, बिल्कुल है। जब पेट हल्का रहता है तो दिमाग हल्का रहता है, दिमाग हल्का रहता है तो जीवन अच्छा रहता है, और अगर पेट में गैस जमा हो जाती है तो हमें बेचैनी होती है, चिड़चिड़ापन आता है, कई बार हमारी नींद खराब हो जाती है। लेकिन शरीर से बेफुजूल की हवा और गैस निकालने की प्रोसेस अगर ठीक चल रही है तो सब कुछ ठीक चलता है, दिमाग भी शांत रहता है। तो ये पूरी प्रक्रिया अपने आप में एक थेरेपी है और हमें इसे इग्नोर करने की या इससे चिढ़ने की, इसके बारे में शर्म करने की कोई जरूरत नहीं है। कुछ रोचक बात करते हैं। हमारे पाद में आग भी लग सकती है। हाँ, क्योंकि उसमें मीथेन गैस होती है और मीथेन ज्वलनशील है। लेकिन आप इसके लिए प्रयोग नहीं करना, कोई कोशिश नहीं करना, उसकी कोई जरूरत नहीं है। हमारा जो डकार लेना है, डकार से जो हवा हमारे शरीर से निकलती है उसकी स्पीड क्या होती है जानते हो आप? घंटे के करीब 8 किलोमीटर। और इसी तेजी से डकार हमारे शरीर से हवा को बाहर फेंकती है। डकार वगैरह के भी रिकॉर्ड्स बनते हैं और पाद के भी बने हैं। गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में लिखा गया है सबसे लंबा पादना किसी का 2 मिनट 42 सेकंड का था। अब ये समझ में नहीं आने वाली बात है, लेकिन भाई रिकॉर्ड तो रिकॉर्ड है। हम कुछ और रोचक बातें भी करेंगे इन दोनों मुद्दों को लेकर। उससे पहले थोड़ा पर्सनल एंगल से बात करते हैं। हम सब कभी ना कभी, कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं जब हमें पाद या डकार को रोकना पड़ता है। कभी कोई मीटिंग में, कभी किसी क्लास में, कभी कभी थिएटर में, ऑडिटोरियम में, पता नहीं कहां कहां। और हम सब
इस सिचुएशन को कभी ना कभी झेल चुके हैं। लेकिन अगर सच मायने में देखें तो ऐसे डकार को या पाद को रोकना शरीर के लिए, जीवन के लिए अच्छा नहीं है। और अगर उसे लंबे समय तक रोका गया तो पेट में ऐंठन, एसिडिटी, ब्लॉटिंग ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो सिंपल सी बात है, ऐसी सिचुएशन में अगर फंस गए हैं तो वहां से पहले एक बार निकल जाइए, शरीर से हवा को एग्जिट कराए और फिर अपने काम पे या जो भी कर रहे हैं उस एक्टिविटी में पुनः जुड़ जाए। लेकिन इसे रोकने की जरूरत नहीं है। और कुछ लोग ये सोचकर भी नाक चढ़ा देते हैं कि ये तो बहुत पर्सनल बात है, इसको लेकर ऐसे सबके सामने बोलने की क्या जरूरत है। लेकिन जो बात हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जो हमें जिंदा रखती है, जो हमें स्वस्थ रखती है, उसके बारे में बात करने में क्या हर्ज, क्या शर्मिंदगी। और डकार पात को लेकर जो टाबू है ना, उसे तोड़ने की बहुत जरूरत है। ये कोई गंदी चीज नहीं है, ये प्रकृति का गिफ्ट है। और अगर हम शरीर को समझेंगे, उसकी जरूरतों को मानेंगे, तो जिंदगी ज्यादा आसान, बेहतर, तंदुरुस्त, खुशहाल रहेगी, है ना। पाद और डकार को लेकर ये रही कुछ रोचक बातें। एक जमाना था जब हर जगह डकार को अच्छे भोजन की निशानी मानकर उसे सराहा जाता था। चीन और जापान में उसे आज भी सम्मानजनक बात मानी जाती है। और कई देश ऐसे भी है कि अगर खाने के बाद आप डकार लेते हो तो लोग आपको प्रसन्नता के साथ देखते हैं। जैसे कि मिडिल ईस्ट में आपने खाने के बाद डकार ली तो सामने वाले को ऐसा प्रतीत होता है कि आपको खाना बहुत पसंद आया और आप संतुष्ट है। तो डकार तारीफ की भी एक चीज है। अगर पात की बात करें तो ऐसा नहीं है कि केवल इंसान पातता है, ऐसा नहीं है कि केवल इंसान पातता है, अन्य पशु जानवर भी पातते हैं। गाय का पादना तो वैज्ञानिकों ने बहुत अच्छी बात माना है। और वैज्ञानिक कहते हैं कि गाय के पादने से ग्रीन हाउस गैस का जन्म होता है, मीथेन गैस उससे निकलती है और वो ग्लोबल वार्मिंग को रोकने का या कम करने का काम बेहतरीन तरीके से करती है। कुत्ते बिल्ली भी पालते हैं, भले वो इसे छुपाने की कोशिश करते हो। अन्य जानवर भी पालते हैं और कुछ नहीं पालते, जैसे चूहे, घोड़े, गिलहरी, उनका पादना नहीं होता, उनके शरीर का सिस्टम कुछ अलग है। लेकिन कुल मिलाकर डकार, पादना ये सारा एक यूनिवर्सल नियम जैसा है जिससे शरीर की गैस बाहर निकलती है। यूनिवर्सिटी ऑफ एक्सेटर ने तो एक कमाल का आविष्कार किया है। उन्होंने एक संशोधन करके ये पाया कि हल्की मात्रा में हाइड्रोजन सल्फाइड अगर हम सूंघते हैं तो शरीर की कोशिकाओं को होने वाले नुकसान को रोका या कम किया जा सकता है। और ये हाइड्रोजन सल्फाइड भी हमारे पादने में होती है। एक इंसान जब पादता है तो औसतन उसके पाद में 59% नाइट्रोजन, 21% हाइड्रोजन, 9% कार्बन डाइऑक्साइड, 7% मीथेन और 4% ऑक्सीजन होती है। अब शरीर में जो गैस बनती है, जो हवा जाती है, उसे पूरी तरह रोकना तो संभव नहीं है। लेकिन आप डकार और पात को हेल्दी बनाने के लिए थोड़ा सचेत रह सकते हैं। सबसे पहले आपको आदत डालनी है धीरे धीरे खाने की और बहुत चबा कर खाने की। उससे खाने के साथ शरीर में जाने वाली हवा कम होती है और शरीर के बैक्टीरिया को, पूरी पाचन तंत्र की व्यवस्था को खाना पचाने में सहूलियत मिलती है। आप
फाइबर युक्त खाना ज्यादा खाएं, जिससे आपके शरीर से गैस को बाहर निकलना ज्यादा आसान हो जाए। इसी तरह पाचन तंत्र को मजबूत रखने के लिए प्रोबायोटिक्स भी लीजिए। साथ ही सोडा युक्त पेय, सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह हो सके उतना कम उसका इंटेक रखें और व्यायाम भी कीजिए। व्यायाम से भी शरीर में छिपी हुई बिन जरूरी हवा को बाहर निकलने का मार्ग मिलता है। तो दोस्तों, अगली बार जब आपको डकार आए या पाद आए तो शर्माने की कोई जरूरत नहीं है। ये एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, हमारी सेहत के लिए बहुत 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 जरूरी है। और भले किसी को ये अजीब लगे, कोई अपना नाक चढ़ा ले, तो उन्हें कहिए कि ये तो एक आवश्यकता है और ये हमारे शरीर के छिपे हीरो है। बस तो खुलकर सांस लीजिए, खुलकर खाइए और जब भी शरीर की जरूरत हो खुलकर हवा छोड़िए, क्योंकि नेचर ने हमें ये शानदार तोहफा तंदुरुस्त रहने के लिए दिया है। तो ये थी देश वाले की एक हटके पेशकश हमारे शरीर से निकलने वाली हवाओं के बारे में, गैस के बारे में, डकार के बारे में, पाद के बारे में। आपको हंसना आया हो तो भी ठीक है, आपका नाक चढ़ गया हो तो मैं कहूंगा दोबारा सोचिए, इस विषय पर और भी संशोधन कीजिए, तो आपको पता चलेगा इन दोनों बातों का कितना ज्यादा महत्व है। आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो जरूर से लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारी चैनल शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी टीका या प्रशंसा जरूर से लिखिए। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में। देश वाले के लिए मैं संजय शाह, धन्यवाद।